अगर आपकी खांसी 14 दिन से ज़्यादा चल रही है तो इसे सिर्फ मौसमी खांसी समझने की गलती मत कीजिए। सामान्य खांसी 7 दिन में गायब हो जाती है, लेकिन अगर ये 2 हफ्ते या 14 दिन से लंबी खिंच गई है तो ये आपके शरीर का वार्निंग सिग्नल है। अगर खांसी के साथ बुखार, वज़न कम होना या खून आना जैसे लक्षण हैं तो ये टीबी जैसी गंभीर बीमारी का इशारा हो सकते हैं। इसे बिल्कुल नज़रअंदाज न करें। अच्छी बात यह है, Everything looks टीबी positive. पूरी तरह ठीक Your हो lungs सकती are है। healing बस beautifully. शर्त ये है कि आप समय पर सही जांच That is और a सही relief. डॉक्टर का Thank you, चुनाव doctor. करें। क्या आपको या आपके किसी जानने वाले को ऐसी खांसी है? मुझे कमेंट्स में बताएं। अगर आप लखनऊ में हैं तो प्रोफाइल के लिंक से कंसल्टेशन बुक करें